माँ का। अरे डॉक्टर साहिबा, बिना बताए आ गए। अगर बता के आते तो मैं इसको बात के रखती ना। पिछले 1-2 घंटे से इसने मेरा दिमाग खराब करके रख रखा है। अरे तू टेंशन मत ले, आज मैं इसका उछलना कूदना सब बंद करवा दूंगी। ये जो मेरे साथ नर्स देख रही है ना, अच्छा जी। इसने बड़े बड़े मरीजों को अपनी आंखों से मनमोहित किया है। आज इस मरीज की बारी। आज इसको सुई लगाने से कोई नहीं बचा सकता। ये गड़बड़ है बाबा। वो देखो डॉक्टर साहिबा कहाँ चढ़ के बैठा है। नर्स, दिखाओ उसको अपनी आंखों का जादू और बुलाओ उसको नीचे। जी ऊपर क्या कर रहे हैं? आइए ना नीचे। रहा नहीं जाता। डॉक्टर साहिबा, यही मौका है, जल्दी से जाके इसको इंजेक्शन लगा दो। और अभी तो रुको। कुत्ता साला मेरी नर्स को लेके भाग गया।